देखो हमारी ट्रॉफी। मैं और मेरा भाई स्पोर्ट्स में प्राइज जीत के लाए। हमारे भाई में है तुम्हें हमें हराने का। मेरा भाई तेरे साथ तेरे भाई को भी हरा देगा। मेरा भाई तुम दोनों को दे दे के मारेगा। अगर हिम्मत है तो अपने भाई को और मेरे भाई का कंपटीशन करा ले। मेरे को मंजूर है। अरे छोटी तूने कुछ ज्यादा फेंक दिया, मैं कैसे करूँगा? मुझे नहीं पता, तुम्हें उसे कैसे भी करके हराना है, वरना तुम मेरे भाई नहीं हो। अब हरानी पड़ेगा, बात इज्जत पे आई। विस्फोटक पैटर्न तो लग नहीं रहा है जब ये मुझको। ऐसे नहीं होने का, मैं तुझे इसके बारे में ज्ञान देता हूँ। आ चल। राउंड 1। अरे यार देखो जैकी चैन। तुम कैसे हार गए? नहीं हो सकता तुम्हारी तो। अरे यार तुम चूतिया हो, मोटी बुद्धि का।